आज हमारे पास Corolla आई थी। कस्टमर का चैलेंज ये था कि आज ही गाड़ी उसको रात में डिलीवर हो। गाड़ी का फ्रंट बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुका था, इसकी लाइट चेंज करनी पड़ी, हमें बम्पर चेंज करने पड़े, बम्पर ग्रिल्स और इसके बम्पर ब्रैकेट चेंज करने पड़े। गाड़ी का काम तकरीबन खत्म हो गया, फिटिंग होने वाली है। फिटिंग के बाद इसका जो सा है सिर्फ बम्पर स्प्रे होगा और उसके बाद कस्टमर को डिलीवर हो जाएगी गाड़ी। आप भी खुद भी ख्याल रखें और लोगों को भी इस तरह के एक्सीडेंट से बचाएं। बी सेफ।